कहीं आपके भी सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का ड्रायर इस तरीके की आवाज़ तो नहीं कर रहा। वॉशिंग मशीन के ड्रायर के चलने पर उसमें से आवाज़ क्यों आ रही है, यह जानने के लिए सबसे पहले मशीन के निचले हिस्से को खोल करके देखना पड़ेगा। वैसे ये प्रोसेस थोड़ा सा लंबा है क्योंकि इसके लिए बहुत सारे नट बोल्ट को खोलना पड़ता है। वैसे स्पिन मोटर निचले हिस्से में रहता है और वह एक शाफ्ट के जरिए स्पिन वाले ड्रम से जुड़ा रहता है। तो इन दोनों को अलग करने के लिए उस शाफ्ट को खोलना पड़ता है। तो उस शाफ्ट को खोलने के लिए आपको सबसे पहले पिछले हिस्से को खोलना होगा, जो कि बहुत ही आसान है, और वहाँ से आप ये इस तरीके से बोल्ट को ढीला करके उन्हें अलग कर सकते हैं। अब निचले हिस्से में बचे हुए बाकी नट बोल्ट को भी खोल लेते हैं। पिछला हिस्सा अलग होने के बाद साफ साफ दिखाई दे रहा है कि जो इसका बफर है वो कट गया है और साथ ही इसकी बॉडी को भी चूहों ने डैमेज कर दिया है। वैसे तो स्पिन बफर आपको मार्केट में आसानी से 300-350 रुपये में मिल जाएंगे, लेकिन टेक्नीशियन के रिपेयरिंग कॉस्ट मिला करके स्पिन बफर चेंज करने का पूरा कॉस्ट आपको लगभग 500-600 रुपये पड़ेगा। उल्टा है, इसमें कड़ा एक है, एक बफर है, कड़े में फंसा के बफर पर लगाया जाता है। तो स्पिन बफर कई टाइप के आते हैं, आप अपने मशीन के हिसाब से सूटेबल बफर को मार्केट से खरीद सकते हैं। बफर को चेंज करने के लिए इसके ड्रम को बाहर निकालना पड़ेगा, और ड्रम बाहर तभी आएगा जब ऊपरी सारा हिस्सा अलग हो जाएगा। तो उसके लिए सबसे पहले वायर को अलग किया जाएगा। वैसे अगर आपको प्रॉपर वायरिंग की नॉलेज नहीं है तो ये काम आप खुद से ना करें, आप बिना वायर को अलग किए हुए भी ड्रम को बाहर निकाल सकते हैं। वायर के अलग हो जाने के बाद आप इसके ड्रेन पाइप को भी उसके होल से बड़े आसानी से बाहर निकाल सकते हैं। इस तरीके से निचला हिस्सा अलग हो जाएगा। निचले हिस्से को अलग करने के बाद आपको ऊपरी कंट्रोल यूनिट को भी अलग करना पड़ेगा। तो ये हिस्सा भी बड़े आसानी से अलग हो जाएगा। हाँ, कुछ एक्स्ट्रा नट बोल्ट्स हैं जो पीछे के साइड और ऊपर होते हैं, उन्हें आपको निकालना पड़ेगा। ऊपरी हिस्सा अलग होते ही आप आसानी से ड्रम को खींच करके बाहर निकाल सकते हैं। ये रहा स्पिन वाले ड्रम का अंदरूनी हिस्सा जो अब पूरी तरीके से खाली हो चुका है, और ये रहा हमारा स्पिन ड्रम। और इसी के नीचे ये बफर लगा हुआ था जो पूरी तरीके से ख़राब हो चुका है। ये बफर वाटर सीलिंग का भी काम करता है, जिससे पानी इससे हो करके नीचे मोटर में नहीं जाता और मोटर ख़राब नहीं होती। वहीं ये आवाज़ को भी कंट्रोल में करता है। तो नए बफर को इसमें फिट करके देखा जा रहा है। वैसे साथ में बॉडी भी डैमेज हो गई है, तो उसके सीलिंग के लिए इसमें सीलिंग एजेंट लगाया जा रहा है। तो अब ये बफर इसमें लग गया है और इसे अच्छी तरीके से कस दिया गया है। अब इसमें से वाटर लीकेज भी नहीं होगी और इसके ऊपर ड्रम घूमेगा तो उसमें आवाज़ भी नहीं होगी। अब जिस तरीके से इस मशीन को अलग अलग किया गया था, अब इसके सारे पार्ट्स को फिर से असेंबल कर देते हैं और इसके सारे वायरिंग को कर देते हैं। वैसे आप ये देख सकते हैं कि इसमें कितने ढेर सारे नट बोल्ट का यूज़ किया गया था, इन सबको खोलना पड़ा था। तो अब इन सबको लगा देते हैं और साथ में इसके प्लास्टिक बॉडी को जोड़ने के लिए फेवी बॉन्ड का इस्तेमाल किया गया। वैसे अब ये वॉशिंग मशीन पूरी तरीके से बन चुकी है और मैं इसका स्पिन चालू करके आपको दिखाता हूँ। तो ये कुछ इस तरीके से, मैंने इसमें कपड़े काफ़ी ज़्यादा डाल दिए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी अब आप देख सकते हैं कि ये बहुत ज़्यादा आवाज़ वैसी नहीं कर रहा है। अब इसकी जो आवाज़ है एकदम नॉर्मल हो गई है। वैसे मैंने इस वॉशिंग मशीन की डिटेल अनबॉक्सिंग का वीडियो भी बनाया है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। वहीं इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं, और मेरे इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करने के साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।